नमस्कार किसान भाइयों, बकरी पालन में आप सभी का स्वागत है। आज हम उस्मानाबादी गोट फार्मिंग की एक स्टोरी देखने वाले हैं। हम आज जिस फार्म पर है, यह फार्म नंदुरबार डिस्ट्रिक्ट में धड़गांव के नज़दीक यह फार्म है। और आज हम जिस गोट फार्मर से मिलने वाले हैं उनका नाम, आपका नाम बताइए। मेरा नाम दिलवर सिंह मोना पराड़ के। मेरा जो गांव है गौरिया और तालुका दड़गांव और जिला नंदुरबार, महाराष्ट्र। ओके, ये जो आपने बकरी पालन का जो काम शुरू किया है, ये शुरू करके अभी कितना टाइम हुआ है, कितने डेज या कितने मंथ या कितने साल, ऐसा बता सकते? पिछले साल 2021 में अक्टूबर महीने में ये सोलापुर से लेके आए थे। ओके। और ये जो काम शुरू किया है आपने, जो सिमी नाम की ऑर्गेनाइजेशन है, इनका सपोर्ट आपको मिला है ये बकरी पालन का काम शुरू करने के लिए। तो ये जब शुरू किया आपने, तो पहले आपने ये शेड और एक फ्री रेंज, ये दोनों आपने शुरू किया था। तो हमें बताइए कि शेड कितना बड़ा है, कितना स्क्वायर फुट का शेड है? शेड जो है अपना 1300 स्क्वायर फुट का, और जो ओपन है 2600 स्क्वायर फुट का ये ओपन एरिया है। हाँ। और डे टाइम में आप पूरे बकरियों को इधर फ्री रेंज ओपन एरिया में रखते हैं, और जब रात में सब अंदर आप रखते हैं बकरी। तो ये शुरुआत जो की आपने बकरी पालन की, तो ये कितने बकरियों से आपने शुरुआत की है? 20 बकरी और 2 मेल, ऐसे 22 से शुरुआत की। 22 आपने लिए थे। हाँ। उसमें 20 गोट थी। हाँ। और 2 बक या मेल थे। तो एक साल में अभी इनका प्रोडक्शन जो हुआ है, तो एक साल में आपके पास अभी कितना स्टॉक है? अभी कुल मिला के 61 है, 61 और उसमें आपके पास है। हाँ, उसमें से 11 हमने मेल और फीमेल 11 सेल किया। ओके, उसमें आपने 11 सेल किए, जिसमें हाँ। आपके 10 जो थे बक थे मेल। हाँ। और 1 गोट आपने सेल किया है। हमें थोड़ा ये बताइए कि आपने इन बकरी पालन में जो सबसे महत्वपूर्ण विषय रहता है फोडर का, चारा हम उसे बोलेंगे, तो कौन से फोडर आपने अभी लगाए हैं, जिसमें हरा फोडर, मल्टीकट फोडर महत्वपूर्ण रहते हैं? तो आप नाम बताइए कि कौन से फोडर आपने लगाए। अभी जो अपना जो चारा है नेपियर है। ओके। स्मार्ट नेपियर। हाँ। 4G बुलेट नेपियर। ओके। और दशरथ भी लगाया। हाँ। ओके। और बस इतना ही, 4 प्रकार के लगे। और ड्राई पाउडर में जो आप ये अलग अलग ड्राई पाउडर खिला रहे, जिसमें जो भूसा ये दिख रहा है, तो कौन सा है ये? अभी ये तूर का भूसा है सर जी। तुअर का एक भूसा है, और सोयाबीन का का भूसा है। जो अपना ज्वार का आता, ओके, वो भी वो भी मिक्स करके डालते हैं आप। हाँ। और ये ड्राई पाउडर, ग्रीन पाउडर आप मिक्स करके दे रहे हैं। हाँ। और फीड में क्या क्या देते हैं आप इनको? फीड में मक्का और गेहूं थोड़े यूज करते हैं, ज़्यादा नहीं। ये क्रश करके देते हैं। हाँ। ग्राइंड और सर्किट कॉटन केक भी आप देते हैं इसके साथ। ओके, अच्छा। और वैक्सीनेशन आप कैसा, प्रॉपर साल भर में जो वैक्सीनेशन करने चाहिए, टीकाकरण, वो करते हैं? वो हाँ सर जी, करते हैं। उसमें के 1-2 नाम बताइए, कौन सा टीका देते हैं? वो PPR का, PP का। ओके, वेरी गुड। और जब कुछ बकरियां बीमार रहती है, हाँ। तो आप वेटरनरी डॉक्टर की सलाह लेते हैं उनसे? हाँ सर, लेते हैं। हाँ। तो बकरियां बीमार ज्यादा पड़ती है, नहीं पड़ती, क्या लगता है? उतने ज्यादा बीमार तो नहीं पड़ती सर जी। हाँ। लेकिन थोड़ी ठंड में थोड़ी दिक्कत होती है। ठंड में हाँ, सर्दी वगैरह। हाँ। इस तरह की बीमारी आती है। हाँ। तो ये आपके पास अभी इतना स्टॉक हो गया है, लेकिन आपने जो सेल किया, 10 जो मेल थे वो सेल किए, 1 गोट भी सेल किया है। हाँ। अंदाजे क्या वेट होने के बाद आप सेल करते हैं, और रेट क्या रहता है? वेट जो है अपने 20 kg से। ओके। हाँ, 20 kg से ऊपर जो रहती है तो उससे सेल करते हैं। और रेट जो है 400 रुपये kg, 400 रुपये किलो से आप हाँ। लाइव वेट से सेल करते हैं। हाँ। और डिमांड आपके एरिया में है या बाहर से भी लोग ये लेने के लिए? अपने एरिया में बहुत डिमांड है सर जी। ओके। हाँ। ओके। और बाहर से कुछ लोग आए थे पूछने के लिए, लेने के लिए? हाँ, आते हैं, इंक्वायरी करते हैं। हाँ, कोई अलग अलग संस्था जो है जो डिमांड करती है, वो भी डिमांड करती है। ओके। अभी आप ये फार्म बढ़ाने वाले हैं? हाँ, अभी तो मेरा और भी बढ़ाएंगे सर। हाँ, जैसे बकरी बढ़ती जाएंगे। हाँ। उससे पूरा शेड का है 120 बकरी, 130 बकरी तक रहने का ये है। और उसके बाद ज़्यादा बढ़ गई तो हम बढ़ा सकते हैं। यानी आपको अभी तकरीबन 60 है, तो आपको दुगुना 120 से 130 तक ये बढ़ाना है। हाँ। तो बहुत अच्छी बात है। तो हम इस युवा बकरी पालक जो है,
इनको शुभकामनाएं देते हैं कि इन्होंने 1 साल में ही इतना अच्छा बकरी पालन का काम किया है। आपको बहुत सारी बधाइयाँ। थैंक यू।